अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके सामने सैमसंग का A51 कर रहा हूँ 2019 वाला मॉडल। तो आप देख सकते हैं कि ये इसकी सिक्योरिटी आप देख सकते हैं कि कब की है, 1 अगस्त 2023 की है। तो इसको सबसे पहले आपने रूट करना है। अगर रूट वगैरह नहीं आता तो फिर आप इसको ऑटो रूट कर सकते हैं चिमिरा से। जस्ट आपको फ्रेमवेयर नीड की ज़रूरत होगी। ये आप देख सकते हैं ये रूट सक्सेसफुली हो चुका है। ऑटो रूट का ऑप्शन होता है चिमिरा में। जब फ्रेमवेयर फ्लैश करोगे तो ऑटो रूट पे क्लिक करके ये खुद ही रूट हो जाएगा। ये भी आप IMEI देख लें कि 700 और 70 है, आप देख सकते हो। तो ये नॉन पीटी है, तो शायद ये पहले किसी ने करवाया होगा तो वो नॉन पीटी हो गया होगा। आपके सामने मैं दूसरी IMEI निकाल के इसको लगा दूँगा, फिर आपके सामने होगा ये रिपेयर। फिर उसके बाद रिस्टार्ट हो जाएगा तो फिर आप चेक कर लेना। और आपको ये चिमिरा टूल रेंट पे चाहिए 2 दिन के लिए तो वो भी अवेलेबल है यहाँ। और चिमिरा प्रो, सैमसंग DFT लॉक टूल ऑलमोस्ट सारी चीज़ें अवेलेबल हैं। और डेटा बचाने वाला सॉफ्टवेयर भी अवेलेबल है, जिसको आपको रीसेट ना करना पड़ेगा। कस्टमर आते हैं कि कोड खोल दें, हमें फ़ोन का लॉक खोल दें लेकिन डेटा नहीं जाना चाहिए, वो वाला सॉफ्टवेयर भी अवेलेबल है मेरे पास। तो ये देख सकते हैं इसने इसको एक दफ़ा रिस्टार्ट किया, अभी ये सर्विसिंग ऑन हो रहा है, मतलब कि अभी ये काम हो रहा है इस पर। ये आप देख सकते हो डन हो गया है। अभी ये फ़ोन रिस्टार्ट हो रहा था, उसके बाद रिस्टार्ट होने के बाद जो है ना ये आप देख सकते हैं हमारी इसकी ठीक है चेंज हो गई। अभी पहले की आप देख रहे हैं और अभी जो दूसरी लगी है वो भी हो गई डन। उसके बाद आपको सिंपल ही सा जो है ना पेज करना है। पेज के बाद आप सिम वगैरह चला सकते हो इजीली, लेकिन रीसेट नहीं कर सकते। अगर रीसेट करोगे तो फिर दोबारा पेज करना पड़ेगा। ये आप देख सकते हो NG आ जाता है रीसेट पे भी और IMEI रिपेयर पे भी। और आपने अगर आपको iPhone वगैरह या iPad बाईपास करवाना है तो उसका भी सर्विस हमें अवेलेबल है हमारे पास। तो आप बेफिक्र हो जाएं और कोई सा भी टेंशन ना लें। अगर कोई iPhone विदाउट सिम वाला करवाना है iPhone X तक, तो उसका पेमेंट जो है ना बाद में होगा। वो पेमेंट का टेंशन आप बिल्कुल ना लें। अभी आपके सामने पेज हो रहा था। और एक ऑक्सीजन टूल है जो डेटा का मतलब कि फ़ोन का डेटा सेव करके कोड एडिट करता है, तो वो भी टूल अवेलेबल है मेरे पास। आपको चाहिए तो आपके PC में जो है ना वो चला के दे दूँगा, बिल्कुल कम प्राइस में। ये आपके सामने डन हो गया। मज़ीद अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।